इस गेम को जो जीतेगा उसे ये टेबल पर रखा हुआ आईफोन मिलेगा। दोस्तों इस गेम में इस डाई को उछालने पर जिसका जितना नंबर आएगा वो उतना ग्लास नीचा गिरा देगा। दोस्तों इस गेम को कौन जीतता है उसे देखे से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब कर देते हैं, लेकिन आज देखता हूं अपनी मम्मी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा आप अपनी मम्मी से प्यार नहीं करते। दोस्तों ये छोटा लड़का गेम को जीत जाता है और ये आईफोन इसका हो जाता है।